नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सर्दी जुकाम के इलाज के बारे में कि कैसे बिना डॉक्टर के मिनटों में सर्दी जुकाम से छुटकारा पाया जा सकता है। तो आइए दोस्तों, जानते हैं वह कौन से घरेलू नुस्खे हैं जिनके द्वारा हम सर्दी जुकाम से मिनटों में राहत पा सकते हैं। नंबर 1, गर्म पानी। गर्म पानी से गरारे करने चाहिए। अगर दोस्तों आपको सर्दी लग गई हो या फिर आपका गला बैठ गया हो तो गर्म पानी से गरारे करने से बहुत ही लाभ मिलता है। और दोस्तों, गर्म पानी में अगर 1 चम्मच नमक भी मिला लें और इस नमक मिले गर्म पानी से गरारे करें। ऐसा करने से आपको गले व सर्दी से बेहद राहत मिलेगी। नंबर 2, दोस्तों 2 चम्मच अजवाइन और थोड़ा सा गुड़ और 1 गिलास पानी लें। इन तीनों चीजों को पका लें, इतना कि ये उबलते उबलते काढ़ा बन जाए, यानी कि 1 गिलास पानी है तो उसका चौथा हिस्सा रह जाए और ठंडा होने पर यानी कि थोड़ा गुनगुना रहे और उसे पी लें। और ये ध्यान रहे कि काढ़े को खाना खाने से पहले पीना है, लगभग 1 घंटा पहले। काढ़ा पीने के 1 घंटे बाद तक कुछ भी नहीं खाना है। नंबर 3, दोस्तों थोड़ा गर्म पानी लें और उसमें विक्स वेपोरब डाल लें और भाप लें। इससे जुकाम में बहुत ही राहत मिलती है। नंबर 4, पुदीने और तुलसी की पत्ती की चाय। पुदीना और तुलसी में बहुत से गुण पाए जाते हैं। थोड़ी तुलसी की पत्तियां लें और थोड़े पुदीने के पत्तों को पानी में डालकर उबाल लें। इतना उबालें कि जब तक काढ़ा बन जाए और इस काढ़े को रोज सुबह सुबह पी लें। कुछ दिन पीने से आपका सर्दी जुकाम गायब हो जाएगा। नंबर 5, लहसुन का सूप। लहसुन का सूप आपकी सर्दी जुकाम को दूर भगाने के लिए बेहद कारगर नुस्खा है। अगर दोस्तों आपको सर्दी जुकाम हो गया है तो ये उपाय करके देखिए। लहसुन की कुछ कलियां लें, गर्म पानी में बॉईल कर लें और जब उबलते हुए लहसुन का थोड़ा गाढ़ा सूप तैयार हो जाए तो थोड़ा गुनगुना करके पी लें। आप देखेंगे कि इससे आपकी खांसी छूमंतर हो जाएगी। नंबर 6, अदरक, शहद और काली मिर्च। दोस्तों अदरक का थोड़ा सा रस निकाल लें और थोड़ा सा शहद लें और उसमें थोड़ी पिसी काली मिर्च मिला लें और इन तीनों चीजों को मिलाकर 1 चम्मच खा लें। आप देखेंगे कि सर्दी जुकाम में बहुत आराम मिलेगा। तो दोस्तों कैसी लगी हमारी वीडियो? अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।